वैशाली में 5 लड़के नाबालिग का मुंह दबाकर उसे घर के बाहर से उठा ले गए, उसके साथ गैंगरेप किया। लड़की पांचों को पहचानती थी, इसीलिए उसे कीटनाशक पिला दिया, लेकिन वह भागकर घर पहुंची और बच गई। उसे गंभीर हालत में पटना के पीएमसीएच में भर्ती कराया गया था। यहां आराम नहीं मिलता तो पिता घर ले आए। प्राइवेट डॉक्टर से उसका इलाज चल रहा है। गैंगरेप की वारदात गुरुवार रात 11 बजे की है। इस मामले में पुलिस ने शुक्रवार को 4 आरोपियों को अरेस्ट किया था। 3 आरोपी नाबालिग हैं। इनके 2 की उम्र 16 साल की है, 17 साल है। एक आरोपी नीरज कुमार 24 साल का है। एक आरोपी अभी भी फरार है।